Aisha Sadiqa here with Neighbor in Neighbors Talking for Near Door TV. I'm here today with Rana Safavi, who is a historian, translator, somebody who brings Ganga Jamuna Tehzeeb to her readers and those who are interested. I've recently read a fantastic translation of Khwaja Hasan Nizami by Rana. That's called Tears of Begums, and that really got me going. Interested more in Rana, and then her latest work, which describes and lays out the dargahs, the shrines, and Sufism in India. So, and Rana, this is something which is sh shared, which is between so many countries, South Africa, from Sri Lanka to India to Pakistan to Maldives, many more. Sufism, shrines, it's a culture that we all share. So let's start with this. Why do you think it was important to write this book? I mean, you have really laid out all the silsilas, all the tariqas that are there in India, in geographically. So what who were you addressing? I mean, who is your audience for this book? See, when I was growing up, we lived in a very multicultural, very pluralistic atmosphere. And I would think that would be the same for the subcontinent. But nowadays, in the past, I should say 2 or 3 decades, we are seeing a lot of religiosity and a lot of emphasis on rituals. And Right, somewhere right. or the other, we have, lost touch with our spiritual side. So this book is something when I was researching on the monuments of Delhi and then the monuments of India, on which I've written extensively, I went to a lot of dargahs, and the atmosphere I saw that there, the kind of bonhomie amongst people, and the sense of service that I felt there, I thought that it's very important to write about it, because it's not that books have not been written on Sufism. Many, many books have been written by much better scholars Right. than me. But for me, this was, a way of documenting what I find in the dargahs, not just an academic history. As I mentioned in the book, this is a kind of a people's history also of why does anybody go to a dargah today, and how things have changed, over the years. The quest of the divine, that has also changed. The ways in which we interact with God has also changed. For a longest, the understanding was that irrespective of what religion, what faith you come from, you would go to a shrine. Now, what is happening now? I mean, does it still happen in India? Abhi bhi log jaate hain? अभी तो बहुत लोग आ रहे हैं, लेकिन ये कि यही सिलसिला मैं चाह रही हूँ कि ये रवा रहे, क्योंकि इट्स अंडर अ टू प्रॉन्ड अटैक. वन अटैक ऑन इट इज फ्रॉम द ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम जू से कि शिर्क है, बिदत है, ग्रेव वर्शिप है. अनदर अटैक इन इंडिया इज ऑन व्हाट्सएप फ्रॉम द राइट विंग हिंदू और द ऑर्थोडॉक्स हिंदू जू से, लाइक वाई डू गो टू अ दरगाह. So I've seen those kind of WhatsApp, and that is what, made me feel that I should document it. कि ये जो है ना, this is it. Sufism is very firmly rooted in Islam. There's no doubt about that. But Sufism is a very Sufi shrines are a very welcoming place, जहाँ पे हर मजहब और मिल्लत के लोग आते हैं, और they are welcomed. और दुआएं भी लोगों की पूरी होती हैं, मन्नतें भी पूरी होती हैं. मुझे सैकड़ों लोग मिले ऐसे जो वहां पे जाते हैं. कोई दुआ मांगने जाता है, कोई अपनी मन्नत बढ़ाने जाता है, और उसमें कोई कैद नहीं है कि आपके क्या कहते हैं, किस मजहब के हैं आप. सो आई वॉन्टेड टू डॉक्यूमेंट दैट, एंड बिफोर थिंग्स आई होप दे नेवर चेंज, बट आई जस्ट वॉन्टेड टू पुट इट ऑन पेपर. बट ये बताइए कि इन सो मेनी इयर्स अभी तक कोई तब्दीली तो जाहिर है आई होगी. आई मीन, वन ऑफ द थिंग्स यू काइंड ऑफ ले आउट इन योर बुक इज के भाई ये इट्स अबाउट स्पिरिचुअलिज्म. ये कोई ए पोलिटिकल है, कोई इसमें पॉलिटिक्स नहीं है. सूफीज्म इज वेलकमिंग हर तरफ, हर फेथ के लिए. बट इतने सालों में, क्योंकि हिंदुस्तान खुद इतना तब्दील हुआ है, तो इनका कल्चर जो है इन श्राइन्स का, इन हॉस्पिसेस का, इन खान का जो जो हैं, इनका भी तो तब्दील हुआ होगा.
इसमें देखिए तब्दीली जो आई है वो भी मैंने किताब में उसका जिक्र किया है कि जब पहले खानकाहें थी वहां पे एक इंटेलेक्चुअल एटमोसफियर था, जो भी पीर होते थे वहां पे लोग आते थे, मुरीदी लेते थे, बैत करते थे और उनको सिखाया जाता था। एंड देर वुड बी इंटेलेक्चुअल डिस्कशन नॉट ओनली विद द मुरीद बट वेरियस पीपल वुड कम। बाबा फरीद की खानकाह में तो कितने नाथ योगी आया करते थे एंड दे वुड ऑल जी सिट जी एंड डिस्कस। बट अब जो है ना, अब पीरी मुरीदी का सिलसिला तो कहीं ना कहीं बहुत कम हो गया है। अब लोग जो है वो ज्यादा जाते हैं दुआएं मांगने, मन्नत बढ़ाने और असर उतरवाने, इस तरह का हो गया है। तो जो एक इंटेलेक्चुअल एटमोसफियर था जिसमें से हमें इतनी वो मलफूजात मिलती हैं और किताबें मिलती हैं और इतनी पोइट्री मिलती है, सब कुछ जो हमको मिलता है, दैट एटमोसफियर इज नाउ लैकिंग। अभी कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक कमर्शियल एंगल भी आ गया है, तो विच इज समथिंग दैट इज वेरी डिस्टर्बिंग। तो आई हैव टॉक्ट अबाउट दैट कि ये जो है ना, ये मैं हिंदुस्तान की बात कर रही हूँ, मुझे नहीं मालूम क्योंकि आई वांटेड टू एक्चुअली ट्रैवल टू पाकिस्तान एंड डॉक्यूमेंट अ फ्यू श्राइन्स देयर स्पेशली मुल्तान, बट वो हो नहीं पाया। सो आई एम टॉकिंग इन ओनली इन द कंटेक्स्ट ऑफ इंडिया। सर्टनली. अच्छा, उसमें आपने एक जो एक उसमें रखा है कि ये जो पीर थे ये देवर अबव पावर. लेकिन अगर हम देखें, तारीख से देखें कि बहाउद्दीन जिक्रिया जो थे, उन्होंने जिस तरह अफगान जो वॉरियर्स थे और उनको कहा कि आप आए मुगलों के खिलाफ, और फिर एक फ्रिक्शन भी हुई, तो ये भी है कि ये पावर सेंटर का हिस्सा तो रहे हैं सूफी. बिल्कुल रहे, और इसमें भी मतलब जो मेन सिलसिले हैं जैसे चिश्ती जो थे, वो चिश्तिया ज्यादातर अलग रहे। उनका हजरत निजामुद्दीन का तो बहुत मशहूर है कि उन्होंने कहा अगर इस दरवाजे से सुल्तान आएगा तो मैं दूसरे दरवाजे से चला जाऊंगा। लेकिन जो नक्शबंदी थे, सोहरावर्दी थे, वो तो कनेक्टेड रहे उनसे, और नक्शबंदियों का तो काफी असर भी था। तो ये नहीं है कि सारे सूफी जो थे वो अलग थे, बल्कि जो विलायत थी उनकी और जो उनको टाइटल भी दिया जाता है, सुल्तान कहा जाता था। तो हजरत नामुद्दीन को तो सुल्तानुल मशायख और हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती को सुल्तानुल हिंद कहा गया है। तो इनको टाइटल्स तो यही लोग दे रहे थे, आके दरगाहों पे भी यही, चाहे वो अकबर हो चाहे जहांगीर हो, वो तो आ रहे हैं इनके दरगाहों पे। तो कहीं ना कहीं तो वो उनकी स्पिरिचुअल अथॉरिटी को तो मान ही रहे हैं। अच्छा, आप ये देखिए, शाह वलीउल्लाह दहलवी जिनका आप जिक्र करती हैं, लेकिन शाह वलीउल्लाह दहलवी जो के मेरे ख्याल में नक्शबंदी थे, और उसके बाद उनने जो वहादतुल शहूद का, आप वहादतुल वजूद और वहादतुल शहूद की बात करती हैं, लेकिन वो जिस रुख पे लेके गए उस सारी डिबेट को, उसके बाद आपने देखा कि जो देवबंदी सिलसिला है और अहले हदीस जो हैं वो भी उनसे इंस्पायर होते हैं, तो उसको आप कैसे देखती हैं कि सूफीज्म ने एक और रुख ले लिया? देखिए 16-17 सेंचुरी आते आते जो था, सूफिज्म भी थोड़ा सा पॉलिटिकल तो हो ही रहा था। और इंडिया में रह के जहाँ पे भी, चाहे वो इंडिया हो, पाकिस्तान हो, या जहाँ पे मिडल ईस्ट में भी कितनी कंट्रीज जैसे मोरक्को वोरक्को में जहाँ जहाँ सूफिज्म फैला है और पनपा है, उसने काफी वहाँ के लोकल इन्फ्लुएंसेस अब्जॉर्ब किए। अब इसमें क्या कहते हैं, हमने शाह वलीउल्लाह का जिक्र किया तो वो तो खैर बहुत पॉपुलर सेंट थे ही, उनके बाद वो शेख अब्दुल हक थे। शेख अहमद सरहिंदी का बहुत बड़ा रोल है। शेख जी, अहमद सरहिंदी बिल्कुल. के बहुत कहा जाता है कि उन्होंने काफी मतलब इन्फ्लुएंस किया, जो मैंने किताब में दोनों तर्क दिए हैं कि प्रोफेसर निजामी का कहना था कि औरंगजेब को आप बिना शेख सरहिंदी के देखे हुए आप समझ ही नहीं सकते हैं उनकी पॉलिसीज, लेकिन उसी पे प्रोफेसर इरफान हबीब ने कहा कि नहीं, उनका कोई उस जमाने में इतना असर नहीं था, बाद में उनका ये ऑरा एक क्रिएट किया गया कि उनका बहुत असर था। अच्छा, हाँ मतलब ये तो मैंने पूरा उसमें दिया हुआ है कि जी ना जी लाइक बिल्कुल. दैट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम उनको उनका इतना असर नहीं था, लेकिन बाद में उनका असर हुआ। और इस वक्त जो है उनकी दरगाह जो है बहुत पॉपुलर है। मतलब मैं सरहिंद गई थी उनकी दरगाह पे, और वहां पे हजारों लोग आते हैं, बांग्लादेश से वहां बहुत लोग आते हैं, अफगानिस्तान से बहुत लोग आते हैं, और शाहजमन की तो वहीं पे वो भी बनी हुई है, उनकी मसोलियम भी वहीं बना हुआ है। तो ये जो है ना, मतलब जैसे कि हर सिलसिले के लोग जो है वो अपने ही सिलसिले में जा रहे हैं, और उनको भी बहुत सारे, उनको तो रिवाइवर ऑफ द सेकेंड मिलेनियम कहा जाता है। तो दिस इज अ काइंड ऑफ लाइक पर्सोना ऑल्सो डेवलप्स लेटर ऑन अराउंड द सेंट।
So that has राइट also happened. राइट You know, like personas have developed around different saints के, and अब उनके नाम, बहुत सारे करामात जो हैं उनके नामों पे सबके जोड़े जाते हैं. ठीक। तो ये बताइए कि देखें, जैसे आपने दाता गंजबख्श का कहा कि वो अफगानिस्तान से आए थे लाहौर में, और ये बहुत सारे जो सूफिया हैं मुख्तलिफ जगहों से आए, तो एक सवाल पैदा होता है कि क्या आज के जमाने में, जबकि राइट विंग इस्लाम भी, जैसे कि आपने पहले फरमाया कि वो भी एक मसला है, तो क्या ये इस खित्ते को, ये जो रिवायत है सूफिया की, ये जोड़ सकती है? कैन इट कनेक्ट अस? I think it can, because the first thing is the basis of my book is to say that Sufism is the center, is very much central to Islam, and it is very like the heart of Islam, the spirituality, the spiritual side of it, जो उसने एना मेरी शेमेल ने कहा भी है कि इट इज द मिस्टिकल डिमेंशन ऑफ इस्लाम. सो दैट इज समथिंग, जब हम एक दफे ये समझ देंगे कि ये जो है ना, ये इस्लाम से ही आई है, एंड इट कम्स फ्रॉम द मतलब रसूल खुदा की, अगर हम देखें तो उन्हीं की रिवायत से आ रही है. वंस वी अंडरस्टैंड दैट, वी अंडरस्टैंड द सॉफ्टर साइड ऑफ इस्लाम, नॉट जस्ट द हार्श साइड, द लीगल साइड ऑफ इस्लाम, बट द सॉफ्टर. मतलब अल्लाह ने तो कहा है ना कि मेरी रहमत जो है मेरे कहर से ज्यादा बड़ी है. येट टुडे आप अगर देखिए तो हर जगह जो है लोग जो है वो उनकी मतलब पनिशमेंट्स की बात करते हैं, ये करोगे तो ये होगा, ये करोगे तो ये पनिशमेंट मिलेगी. उनकी जो रहमदिली है, जो रहमान और रहीम है, हम तो शुरू ही हर चीज से करते हैं बिस्मिल्लाह रहमान और रहीम, तो हर चीज जो है वो रहमान और रहीम के बीच में है. लेकिन हम रहमान और रहीम को भूल के कहर की बातें ज्यादा करने लगते हैं, पनिशमेंट्स की बातें ज्यादा करने लगते हैं. सो आई थिंक इफ वी वर टू लाइक इंटरनलाइज एंड थिंक लाइक इंट्रोस्पेक्ट अबाउट द सॉफ्टर एंड द मोस्ट स्पिरिचुअल एस्पेक्ट ऑफ इस्लाम, इट विल डेफिनेटली हेल्प इन जॉइनिंग ऑल ऑफ अस. एंड वेस्ट में अगर आप देखिए, मतलब मैं अमेरिका गई थी 3 साल पहले, तो मैंने देखा कि वहां पे सूफिज्म काफी पॉपुलर है. अब जैसे इंडिया में चिश्ती इज वेरी पॉपुलर, देर आई सॉ दैट नक्शबंदीज एंड देर आर कपल ऑफ लोकल सिलसिला जो वहां पे बहुत पॉपुलर है. राइट तो सो दीज काइंड ऑफ खानकाज, दीज हॉस्पिसेस, दीज आर प्लेसेस वे एनी वन कैन गो. आप अगर जाके वहां बैठते हैं दरगाह में, तो आपको कभी ये डर नहीं लगेगा कि कोई हटा देगा आपको वहां से. अच्छा, लेकिन देखिए, एक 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 चीज मैं अर्ज करना चाहूंगी कि मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है, मैं अजमेर शरीफ गई 2006 में, ये शायद 2008 में, तो देखने में आया कि अगर आप किसी इनके खलीफा को या किसी फैमिली में किसी को जानते हैं, तो आपका जो सफर है दरगाह का, वो ज्यादा अच्छा हो जाता है। अगर कोई आम है तो उसका नहीं होता, तो ये भी चीज है। दूसरा ये है कि आप ये देखें कि जैसे ही आप निजामुद्दीन औलिया के जाते हैं, और आप खड़े हैं और आप दुआ कर रहे हैं और आप मगन हैं, तो कोई रजिस्टर लेके आ जाता है। तो इन दरगाहों का जो कल्चर है, एनवायरनमेंट, वो भी तो तब्दील हुआ है ना? बिल्कुल तब्दील हुआ. उसका मैंने जिक्र भी किया है किताब में कि मतलब एक दरगाह में मैं गई थी, मैं नाम नहीं लूंगी उसका दरगाह का, लेकिन एक फीमेल सेंट की दरगाह थी जिन्होंने हमेशा ये कहा कि हम अल्लाह के मेहमान हैं. उसमें किसी ने मुझसे, मैं दुआ मांग रही थी, और ज्यादातर लोग जाके वहां बच्चों के दुआ मांगते, मांग रही थी मैं दुआ, तो किसी ने इशारे से कहा यहाँ पैसे रखो. तो मुझे एकदम से, हालांकि आना नहीं चाहिए था, गुस्सा सॉफ्टली करना चाहिए था, लेकिन मैंने एकदम से थोड़ा सा बहुत चिड़चिड़ा के कहा, मैंने कहा देखिए आप उस बीवी की दरगाह पे हैं जिसने कभी मांगा नहीं, और ये कहा कि हम अल्लाह के मेहमान हैं. तो खैर फिर वो चले गए वहां से. लेकिन इस तरह की चीजें जो है ना, ये आपका कहीं ना कहीं कंसंट्रेशन तो बिगाड़ ही देते हैं. अगर हम जब मांग रहे होते हैं तो हम वन ऑन वन मांग रहे होते हैं, दैट इज आई थिंक एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम इट्स माई एक्सपीरियंस कि यू आर द क्लोजेस्ट टू गॉड, वेन यू आस्किंग यू फील एब्सोल्युटली वन विथ हिम, कि ये हमारे और माबूद के बीच में कोई अब डिस्टेंस नहीं बचा है, वन ऑन वन उनसे मांग रहे हैं. एंड एक और चीज जो, जैसे बहुत से लोग कहते हैं ना कि आप क्यों जाके दरगाहों में मांग रही हैं, तो दरगाहों में जो जाता है वो वहां के सेंट से तो मांग नहीं रहा होता, उन्हें को वसीला बना के मांग रहा होता है, या आपको ये लग रहा होता है कि दिस इज अ वेरी सेक्रेट स्पेस, इट्स अ सैंक्टिफाइड स्पेस, यहाँ पे हर वक्त कुरान शरीफ पढ़ी जा रही है, दुआएं पढ़ी जा रही हैं, तो यहाँ के ऊपर आप जो भी दुआ मांगेंगे तो इट कम्स इट्स इजियर. जैसे कहते हैं ना, देयर इज अ सर्टेन एनर्जी इन दैट प्लेस, देयर इज अ स्पिरिचुअल एनर्जी इन दैट प्लेस व्हिच अफेक्ट्स यू एंड यू फील क्लोजर टू गॉड. तो वो कहीं ना कहीं कंसंट्रेशन आपका टूट जाता है.
सो दिस इज समथिंग दैट आई फील इज दैट जो ये केयरटेकर्स हैं, सज्जादा नशीन्स हैं, पीर दादे हैं, इनको इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए इसके बारे में कि यू नो लाइक ऑफ कोर्स एवरीबॉडी यू नो खानकाहों को चलने के लिए और या दरगाहों को चलाने के लिए आजकल रॉयल पेट्रोनेज तो है नहीं, तो इसलिए आपको पैसे तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन देयर कैन बी नाइसर वेज ऑफ यू नो लाइक आप बाहर रख लीजिए कहीं पर या एक जगह रख लीजिए. एंड देखिए देयर इज आल्सो अ क्वेश्चन ऑफ हाउ यू यूज दैट मनी. देखिए जैसे वसन गोलरा शरीफ के जो पीर हैं पिंडी में, तो मुझे याद है कि उनके एक एक दोस्त जो के बहुत स्कॉलर थे, अब तो उनका इंतकाल हो गया, तो उन्होंने मुझे एक दफा कहा, उन्होंने कहा मसला ये है इन पीरों का कि इन्होंने जो मदारस थे इन दरगाहों के साथ जिसमें तालीम दी जाती थी उस सिलसिले के बारे में, वो इन्होंने करना बंद कर दिया, उस पे पैसे लगाने बंद कर दिए. तो क्या हिंदुस्तान में भी ऐसे ही हालात हैं? मतलब यहाँ के जितने मतलब वो मदरसे थे ज्यादातर स्कूल्स उसमें मस्जिदों में थे जी, तो मस्जिदों में मदरसे काफी चल रहे हैं अभी भी, लेकिन मदरसे जो यहाँ पे चल रहे हैं उसमें अब थोड़ी सी तब्दीली आई है कि वो मॉडर्न एजुकेशन भी दे रहे हैं साथ साथ में रिलीजियस एजुकेशन के. दरगाहों के साथ नहीं थे कुछ, बहुत कम. मैंने तो यहाँ पे किसी दरगाह के साथ तो मैंने वो देखा नहीं है मदरसा, लेकिन दरगाहों के जो खानकाह थे या जो जमात खाने थे उनमें, जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया कि जो इंटेलेक्चुअल कॉन्वर्सेशंस हुआ करते थे जी, वो जी. अब नहीं हो रहे हैं, वो नहीं हो रहे हैं, होते तो हैं. क्यों? मतलब वो तब्दीली क्यों आई? क्योंकि उतनी नॉलेज ही मेरे ख्याल सब लोगों के पास नहीं बची है जो पहले के, जो मतलब आप अगर 19th सेंचुरी तक भी देखिए तो जो पीर थे वो इस कदर पढ़ते थे, और ये सूफी कोई एक आसान चीज तो है नहीं बनना. लोग आजकल हर चीज आराम से कह देते हैं कि ये सूफी खाना है, ये सूफी कपड़े हैं, ये सूफियाना है, वो फला फला, लेकिन सूफीज्म इज नॉट अ कल्ट. सूफीज्म इज अ वेरी वेरी रिगरस डिसिप्लिन. उसको वहां तक पहुंचने के लिए आपको इतने स्टेजेस पार करने पड़ते हैं, तब तो कहीं आप कह सकते हैं कि हाँ मैं उस रास्ते पे हूँ, मैं 10-12 साल से दरगाहों की चौखट जा रही हूँ, लेकिन मैं तो कहीं पे मैं अभी भी आउटसाइडर ही हूँ. आई कैन नॉट इवन क्लेम टू से कि आई एम एनीवे क्लोज टू देम, आई एम जस्ट एन आउटसाइडर. सूफीज्म जो है वो हशीश का सूटा लगा लेना या सिर्फ रक्स करना नहीं है, मेहनत है. नो दोस पीपल आर नो लॉन्गर देयर, वेरी फ्यू आर देयर. जैसे एक मुझे मिले ही वो पीर हैं, उनके काफी मुरीद भी हैं, जैसे मैंने उनसे बात कर रही थी, ही गिव मी अ लॉट ऑफ इनपुट्स. तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मैं आपका नाम लिख दूं किताब में, तो ही सेड अब मेरी कोई जात नहीं बची, अब सिर्फ अल्लाह की जात है, आप मेरा नाम मत लिखिएगा. सो यू नो देर आर वेरी फ्यू पीपल लाइक दैट हु आर सो लर्नड, जिनसे आप कोई भी मसला पूछें तो वो किसी भी रिलीजियस मसले पे या आपके किसी पर्सनल मसले पे, किसी भी मसले पे वो आपको मदद दे सकें, आपसे डिस्कशन कर सकें. इस तरह के लोग भी अब बहुत कम बचे हैं. दैट इज व्हाई यू सी अ लैक ऑफ इंटेलेक्चुअल कॉन्वर्सेशन इन दीज स्पेसेस. मतलब उर्स भी जब होता है तो ज्यादातर कव्वाली होती है उसमें. अच्छा, तो ये बताइए कि आज की इन हिंदुस्तान में दरगाहों पे कौन जाता है? यहाँ पर जो आते हैं लोग, एक तो उनकी जो बेसिक चीज होती है कि कोई मांगने वाला आ रहा है, कोई भी हाजतमंद आता है. जो हाजतमंद आता है, देयर आर लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम एवरी रिलीजन. यहाँ पे अभी भी इस तरह का सेग्रीगेशन नहीं हुआ, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब आते हैं, और सब आते हैं, और एज आई सेड एवरीबॉडी कम्स एज अ मांगने वाला आता है. जो आ रहा है वो डिस्पाइट द राइट विंग, यस डिस्पाइट द पावर ऑफ द राइट विंग, यस डिस्पाइट एवरीथिंग. तभी तो इसलिए मेरे ख्याल से ये सब इंटेंसिव वो हो रहे हैं कि दोनों तरफ से. मैं जैसे कभी इंस्टाग्राम पे या उस पे डालती हूँ ना कि आई वेंट टू फलान फलान दरगाह, आई विल हैव अ लॉट ऑफ कमेंट्स ऑन मोस्टली बाय मुस्लिम साउंडिंग नेम्स हु विल से ये आप शिर्क कर रही हैं, आप बिदत कर रही हैं, आप अल्लाह से क्यों नहीं मांगती है. मैं कहा भाई अल्लाह से ही मांगने जा रहे हैं, इट्स जस्ट दैट प्लेस हैज अ सर्टन स्पिरिचुअल एनर्जी, और एक वसीला भी होता है. सो यू नो लाइक एंड हिंदूज तो बहुत आते हैं यहाँ पे इंडिया में, एंड सिख बहुत. और जैसे कि इनकी कुतुब साहब की जो वो है दरगाह, अब कुतुब साहब जो थे वो बाबा फरीद के खलीफा थे, तो आई रिमेम्बर वो बहुत बुजुर्ग हो गए, बट अ फ्यू इयर्स अबाउट 4 or 5 years अगो आई रिमेम्बर एक देयर वाज अ सिख कपल दैट यूज्ड टू सिट आउटसाइड द दरगाह, एंड वो सेवा करते थे, जूते साफ करते थे लोगों के जो आते थे.
एंड आई वंस इंटरव्यूड हिम एंड ही सेड ये मेरे दादा पीर हैं, मेरे पीर के पीर हैं, बिकॉज गुरु नानक जी जो थे वो बहुत मानते थे बाबा फरीद को, तो ही सेड अच्छा ये हमारे गुरु के पीर हैं, तो ये हमारे दादा पीर हैं, तो मैं यहाँ पे सेवा करने आता हूँ. सो यू नो लाइक यू हैव अ लॉट ऑफ पीपल मेहरोली में, बिकॉज पोस्ट पार्टीशन अ लॉट ऑफ रेफ्यूजीज belonging to the Sikh samudaya came and settled there. So you have a lot of Sikhs coming to Mehroli. यही चीज मुझे मलेरकोटला में मिली. मलेरकोटला तो as you know पंजाब में है, it has a very strong Sikh population. मैं वहां जब गई तो I saw a young couple teaching their son how to put a chadar. कि वो चादर कैसे चढ़ाओ, चादर चढ़ाना सिखा रहे थे बच्चे को अपने. So these are traditions जो India में है and I hope they remain. And that's why I wanted to document them. कि मैं मतलब I wanted to visit each and every दरगाह. बहुत सी दरगाह मैं नहीं जा पाई because of COVID. 2 साल मेरे चले गए. तो I talked to people who were there. Like 4 or 5 states I could not go to. तो मैंने वहाँ के लोगों से बात की कि किस तरह से. And I found that वही again same everywhere. जैसे वो एक के हर मजहब और मिल्लत के लोग यहाँ आते हैं, अभी भी आते हैं और इतनी मानता रखते हैं. जैसे मैं वहां गई, हैदराबाद गई थी, एक वहां पे पहाड़ी शरीफ कहलाता है, इट्स ऑन अ हाई हिल. तो उसकी सीढ़ियां मैं चढ़ रही थी तो आई सॉ अ यंग गर्ल विद अ चाइल्ड एंड वो बिंदी बिंदी लगाई थी सिंदूर. सो आई जस्ट स्टार्टेड टॉकिंग टू हर. शी टोल्ड मी हर नेम एंड आई सेड, तो शी सेड कि नो इनकी दुआ से बच्चा हुआ है. सो आई कम एवरी ईयर टू आस्क फॉर हिज ब्लेसिंग्स ऑन द चाइल्ड्स बर्थडे. अच्छा, लेकिन ये बताइए, फिर से मैं आपसे सवाल दोहराती हूँ. That these people who come, I mean, across the faith, say Hindus भी आ रहे हैं, तो ये upper class तो नहीं है ना, ये lower class. Upper class भी आते, सब आते. अच्छा, okay, सब okay. And you have जैसे एक दफे मुझे हजरत निजामुद्दीन औलिया के उर्स में मुझे एक स्वामी जी मिले थे, and he was dressed in that cap, उसमें तिलक जो भी आता है वो हो जाता है. फिर यहाँ पे कोई बड़ा छोटा नहीं रहता. राणा जी ये बताइए, पाकिस्तान में तो आर एक्सपीरियंसेस के बहुत सारा इन फैमिलीज में ये श्राइन्स की वाली जो फैमिलीज हैं इनमें डिवाइड आ जाता है, क्योंकि खानदान में भी अंदर डिवाइड आ जाता है जिसकी वजह से टेंशन बढ़ जाती है. हिंदुस्तान में क्या मामला है ये जो है ना, मैंने मतलब आई डिड नॉट एक्सप्लोर दैट साइड ऑफ इट. आई डिड नॉट गो इनटू द पॉलिटिक्स बिहाइंड द पेजादा. मतलब ये कि एक एक दरगाह है उसमें सज्जादा नशीन के लिए 2 क्लेमेंट्स हैं, किस किस्म की चीज. बट हजरत निजामुद्दीन औलिया में मतलब आई नो अ कपल ऑफ फैमिलीज जो सब वहां पे जुड़े हुए हैं एंड ऑल ऑफ देम आर यू नो लाइक जैसे कि आई थिंक इंटरनली मे बी दे हैव सम डिविजंस के कौन क्या देखेगा क्या करेगा. सो दे मस्ट बी सम इंटरनल, हां सम इंटरनल अरेंजमेंट, बिकॉज मैंने यहाँ पे कोई इस तरह की कोई बदमजगी नहीं देखी किसी के उसमें आपस में. एवरीबडी सीम्स टू बी गेटिंग अलोंग. तो अंदर क्या है, I did not examine that. अच्छा ये बताइए कि आपने जैसे कहा कि you know मुख्तलिफ सिलसिले जो है वो मुख्तलिफ एरियाज में है, जैसे कादरिया सिलसिला जो है वो कश्मीर में है, फिर देन सोहरवर्दी इन इन बंगाल. सो बिकॉज इन सिलसिलों का अपनी अपनी जिसे कहते हैं ना स्पिरिचुअल फॉर्मूलाज आर डिफरेंट, तो डू यू सी अ डिफरेंस इन बिहेवियर और डू यू सी दैट रिफ्लेक्टेड in their supporters amongst people who follow them in these regions. Mera jahan tak visits ka sawal raha, ek to ye ki I was in many of the dargahs, I was restricted to the women's side. I could not access everywhere. Jaise Hazrat Azamuddin ki aulia ki dargah mein to khair sab mile hue hote hain, andar to aurte nahi ja sakte lekin bahar aap sabse baat kar sakte. In a few of them you have jaise Haji Ali hai wahan pe aapka se you can reach the shrine but there is a separate route for women. So okay, jo maine dekha wo ye ki jo bhi aa raha hai, matlab jaise wahan pe aapne Sohrawardi ka baat ki, to in Pandwa Sharif jahan pe wo Sheikh Jalaluddin Tabrizi ka
दरगाह है और या मेमोरियल कहिए जो भी कुछ कहिए, बिकॉज नोबडी नोज वेयर हिज एक्चुअल ही वाज एक्चुअली बेरिड. तो वहां पर भी जो लोग आ रहे थे, मतलब मुझे दो लड़कियां मिली वहां पे, मेहंदी का पेड़ था तो मुझे उसमें लोग आकर चूड़ियां बांध रहे थे. हाँ, तो आज टाइम दोनों अपने बैठी हुई थी, पैर लटकाए हुए वहां पे, एक तालाब सा था उसमें मैं भी जाके बैठ गई उनके पास. मैंने पूछा तुम यहाँ पे क्यों आई, तो एक माँ थी, एक बेटी थी और एक और लड़की थी, दे सेड यहाँ पे हम इस मेहंदी के पेड़ में शादी की दुआ मांगने आते हैं. सो अगेन यू नो द पीपल हु आर कमिंग आर नॉट अवेयर ऑफ द डिफरेंसेस. उनको मेरे ख्याल से जो आ रहे हैं उन्हें, अनलेस यू आर अ फॉलोअर ऑफ दैट पर्टिकुलर, जैसे देवा शरीफ है वहां पे जो उनके आते हैं वो वारसी कहलाते हैं, या हजरत नामुद्दीन कस्में जो कुछ रहते हैं ऑरेंज कपड़ों में, जो निजामी सिलसिले से हैं, चिश्ती सिलसिले से हैं. मोस्ट ऑफ द विजिटर्स आर नॉट अवेयर कि यहाँ के सिलसिले भी कोई चीज होते हैं, यहाँ पे कितने सिलसिले हैं, हर सिलसिले का क्या जो है वो कोर बिलीफ है, मतलब इनके जो एक कल्चरल डिफरेंस जो मैं आपको बताती हूँ पाकिस्तान में है, वो ये है कि जो पंजाब में दरगाहें हैं वहाँ खवातीन अंदर नहीं जाती दरगाह में, सिंध में अंदर जा सकती हैं दरगाह तक, ये एक फर्क है. आपके यहाँ अब निजामुद्दीन औलिया में आप बाहर होते हैं. मतलब श्राइन के अंदर यहाँ पे हजरत नामुद्दीन औलिया में तो नहीं जाने देते, बिकॉज इट्स अ वेरी स्मॉल स्पेस, उन्होंने ये कहा कि भाई जगह नहीं है अंदर. तो जो मेरी हिस्टोरिकली दे यूज्ड टू गो देयर टिल द दिल्ली सल्तनत, मतलब कहते हैं कि सिकंदर लोदी ने रुकवाया औरतों का जाना वहां पे, अब जो भी वजह थी. सो लेकिन जो जैसे ये है वहां पे जो है मानेर शरीफ में जो है, वहां पे मैं गई तो मैंने उनसे पूछा कहा मैं चली जाऊं, तो उन्होंने कहा इनकी तो वालदा इनके बगल में लेटी हुई है, हम औरतों को कैसे रोक लें. सो ये फिरदौसी सिलसिला है. सो यू नो लाइक ही सेड आप जाइए बिल्कुल, क्योंकि द मदर एंड द सन आर यू नो बेरिड टुगेदर, तो दोनों दोनों की श्राइन बगल बगल में है, एक ही उसके पवेलियन के अंदर, हम कैसे रोक सकते हैं आपको. सो यू नो दीज आर सम वेरी ब्यूटीफुल एक्सपीरियंसेस. जैसे यहाँ पे मस्जिदों में बहुत सी मस्जिदें होती हैं जिसमें ये औरतों को नहीं जाने देते हैं, औरतें आगे ना जाएं. तो मैं जौनपुर गई थी, वो इसी सिलसिले में एक दो दरगाहों पे गई, तो वहाँ पे एक जफराबाद करके जगह है जो फिरोज शाह तुगलक के वक्त से, मतलब 14वीं सदी से वो वहाँ पे एक मस्जिद थी. तो उसमें गाँव के अंदर मस्जिद थी, जो उसके इमाम थे वो भी बिल्कुल लोकल गाँव वाले ही थे. तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कि मैं यहाँ नमाज पढ़ लूँ, बीबी ये खुदा का घर है, आप यहाँ नमाज नहीं पढ़ेंगी तो वहां नमाज पढ़ेंगी. अच्छा, एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगी जी, कि अब जिस तरह रैपिडली हिंदुस्तान बदल रहा है, उसकी पॉलिटिक्स बदल रही है, तो क्या आप देखती हैं कि मुसलमान दरगाहों की तरफ ज्यादा जा रहे हैं, उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, या ये है कि या नहीं जा रहे, या ये दूसरी तरफ पलट के जा रहे हैं? नहीं, दरगाहों में तो भीड़ कम नहीं हुई है. आप दरगाह में अभी मैं जब मेरी किताब आई है तो जुमेरात था, तो मैं जुमेरात को मैंने कहा सबसे पहले मैं हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पे ही लेके किताब गई थी, और वहां चलना मुश्किल था, इतनी भीड़ थी. अच्छा, तो बल्कि जाते जाते आपको, एक तो आपका शुक्रिया अदा करूं, और जाते जाते आपको एक राज की बात बताऊं कि मेरे जो अपने एंसेस्टर्स हैं उनकी दरगाह जो है वो काठियावाड़ गुजरात में है, ख्वाजा मोहकम दीन सेरानी. अगर आपका इत्तफाक नहीं हुआ उस तरफ जाने का तो जरूर जाइएगा, आपसे पूछूंगी. राना सफी, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दिस योर थॉट्स एंड टॉकिंग अबाउट योर बुक विच इज रिच इन इंफॉर्मेशन एंड लेज आउट द एक्सपैंस ऑफ सूफीज्म इन मॉडर्न डे इंडिया. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच.